ये देखो दोस्तों, ये एक्सएफ का है, इसका ईजीआर लीकेज हो गया है कि उसका अभी लास्ट टाइम काम करके दिया था मैंने, तो एल्बो डाला था पानी। ये देखिए एल्बो नया पड़ा है, लेकिन अभी ईजीआर लीकेज हो गया है जगह जगह से, देख रहे, बल्कि इसका कुछ काम ही नहीं है। दोनों साइड से, इधर का भी और इधर का भी ईजीआर अपना लीकेज होने लगा है। ठीक है, चलिए इसको भी करके ले लेते। लास्ट टाइम एल्बो डाल के दिया था इसका, तो अब इसकी वजह से यहाँ से भी लीकेज होना चालू हो गया, वो बंद हुआ तो ठीक है। रिपीट कंप्लेंट आ गए, तो करना तो पड़ेगा इसको भी।